हाय एवरीवन, वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। फ्रेंड्स, मैं अभी झंझारपुर के मेडिकल कॉलेज में हूँ और आपको मैं दिखा रहा हूँ कि झंझारपुर में मेडिकल कॉलेज का काम किस तरह से प्रोग्रेस में है। ये सारा मैं आपको इस ब्लॉग में दिखाऊंगा। चलिए हमारे इस वीडियो में बने रहें।